हीरो की स्प्लेंडर प्लस BS इस बाइक का चेन स्पॉकेट रिप्लेसमेंट कैसे कराएं। ये चेन स्पॉकेट है, देख सकते हैं इसका टीथ किस तरीके से है। और यहाँ पे अगर आप पुराना वाला देखेंगे तो इसका टीथ बहुत ज़्यादा कट चुका है। ये बाइक टोटल 18,000 के करीब में चल चुकी है और मुझे इसका चेन स्पॉकेट रिप्लेस करना पड़ रहा है। ये हीरो का जेन्युइन है गाइस, मैं आपको दिखाऊंगा इसका पैकिंग भी। इसका देखिए हीरो 448 ये नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके साथ ही इसका ये 42T का ये यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये आगे वाला भी इस पॉकेट कुछ इस तरीके से होता है। और इस साइड में देखिए आगे वाला इस पॉकेट 14 टीथ का होता है, 14 का। और ये पुराना वाला देख सकते हैं, ये भी 14 का ही होता है। तो बताना चाहेंगे गाइस, इस बाइक में हम मोटा वाला इस पॉकेट लगा रहे हैं और ये कंपनी से जो लग के आता है वो पतला वाला लग के आता है। आप यहीं से पहचान सकते हैं। इसके देखिए, इसमें देखिए दोनों में कितना अंतर है। ये पतला वाला है और ये मोटा वाला इस पॉकेट है। तो मोटा वाला अगर आप लेना चाहें तो कौन से बाइक की आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि स्प्लेंडर कह के अगर आप लेंगे तो आपको पतला वाला ही पॉकेट मिलेगा। ये चेन में क्या होता है कि हल्का सा अगर लूज पड़ जाए तो ये चेन ज़्यादा आवाज़ कर लगता है, चेन कवर से टकराने लगता है, काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करने लगती है। तो मैंने ये सोचा कि भाई इसमें मोटा चेन लगाऊं जो कि लूज होने पे भी वो ज़्यादा आवाज़ नहीं करता और जल्दी से वो लूज भी नहीं होता है। तो पतले चैन से के मुकाबले में मोटे चैन इस पॉकेट ज़्यादा टिकाऊ है, ज़्यादा बेस्ट रहता है। हर मैकेनिक लोगों का पसंद यही होता है। रोलन में तो लग जाएगी। बाकी मैं जो इसमें इस पॉकेट दे रहा हूँ ये है सुपर स्प्लेंडर का, सुपर स्प्लेंडर कह के मैं इसमें इस पॉकेट दे रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए गाइस, यहाँ पे ये सुपर स्प्लेंडर लिखा हुआ है, चैन स्पॉकेट किट सुपर स्प्लेंडर। और ये 740 रुपये MRP का है। 1 जनवरी 2023 का प्रोडक्ट। हो सकता है इसका MRP अब बढ़ गया हो, तो पहले से मेरे पास ही रखा हुआ था। तो मैं इसी पॉकेट को इसमें लगाने जा रहा हूँ। और पीछे वाला भी अगर इस पॉकेट देखेंगे तो आपको देखिए कितना अंतर देखने को मिलेगा। इस पॉकेट कटने की वजह से एक तो बाइक की पिकअप स्पीड भी कम हो जाती है और चक्का लहक मार के चलता है, गाड़ी की चाल अच्छे से नहीं बनेगी। गाड़ी की जो चाल है RPM है इस तरीके से करता है, हल्का हल्का इस तरीके से करता है, ठीक है। RPM बिल्कुल अच्छा नहीं बन रहा था, तो मैं इसे चेंज करना जा रहा हूँ। तो चेंज करने का तरीका बताना चाहेंगे गाइस। आपको 8 और 10 का टी चाहिए। ये देखिए 8 नंबर और 10 नंबर का टी लाइन चाहिए। 17 नंबर का पाना लेना होगा, रिंग पाना। 18 नंबर का रिंग पाना लेना होगा। 18-19 का रिंग 18-19 का डाल चाबी लेना पड़ेगा आपको। और इसके साथ ही 10-12 की चाबी रेंच लेना पड़ेगा। और 12 नंबर का पाना चाहिए। 12 नंबर पाना के द्वारा आप इस पॉकेट को खोल सकते हैं। 10-12 की चाबी के द्वारा इस चेन चाबी को टाइट कर सकते हैं। ये देखिए चेन चाबी, ठीक है। 17 नंबर पाना आप इधर लगाएंगे और 18-19 का पाना उस साइड में लगाएंगे। और वही 12 नंबर के ज़रिए से आप टाना रट को भी खोल सकते हैं। ये टाना रट जो खुलेगा ये 12 नंबर की चाबी से ही खुलेगा या फिर 13 नंबर की चाबी से। और यहाँ पे 14 नंबर लगेगी। इतना टूल्स आपको चाहिए और इसके द्वारा आप रिप्लेसमेंट कर सकते हैं चेन पॉकेट को। साथ ही 23 नंबर का आपको पाना चाहिए। ये देखिए ये पाना 23 नंबर का है, जो कि आप इस पॉकेट को बाहर निकाल सकते हैं आप एक्सल को खोल के। ये चैन है और देख सकते हैं कि यहाँ पे चैन की जो कड़ी है इसमें जो लिंक दिया हुआ है, इसमें जो ब्रांडिंग मिलता है ये रोलन का मिलता है। तो आप रोलन के ब्रांड को भी लगा सकते हैं अलग से। और बाकी अगर हीरो का जेन्युइन लेते हैं तो उसके पैकेट में उसके कार्टून में आपको यही रोलन ही मिलेगा। रोलन का चैन है। तो पूरा किट जो होता है गाइज ये रोलन का ही होता है। और रोलन का किट बहुत ही अच्छा होता है, ज़्यादा टिकाऊ होता है।